अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एज़ यू कैन सी टुडे इज़ अ ब्राइट सनी डे। सो इस मौसम में बंदे का दिल करता है कि कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटी करे, कोई एनर्जेटिक सा काम करे। रोज़ के काम तो कर कर के बंदा थक जाता है, इसलिए आज मैंने डिसाइड किया है कि मैं अपनी स्विंग मशीन को क्लीन अप करती हूँ, क्योंकि मुझे एक अपने लिए ड्रेस स्टिच करना था। तो मैंने सोचा पहले मशीन को क्लीन किया जाए। तो चलें, मैंने कहा ये आपके साथ भी शेयर करती हूँ कि मशीन को क्लीन करना कितना इजी है। और लेट्स गो इनसाइड एंड टेक अ लुक एट माय मशीन। As you can see, guys, it's look like clean, but inside it is very dusty. Excuse my daughter. ओवर टाइम मशीन डस्ट खींचती है, कपड़े की भी डस्ट होती है, तो जिसकी वजह से उसमें वो बुर इकट्ठी हो जाती है। तो फिर मशीन की जो स्टिचिंग होती है वो सही नहीं आती, तो उसके लिए इसको क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। ओके, ऑल वी नीड इज़ स्विंग मशीन ऑयल, small brush and screwdrivers and some wipes. That's all. Okay, let's get started.